हे गाइस, वेलकम बैक टू अ ब्रांड न्यू वीडियो यार। तो गाइस, आज मैं लेके आया हूँ आप सभी के लिए एक ऐसी वीडियो जिससे आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा कि अगर आप सोच रहे हो आपको स्ट्रीमिंग करनी है यूट्यूब के ऊपर, गेमिंग करनी है और उसी बिल्ड में आपको एक एडिटिंग भी करनी है। मुझे बहुत सारे कमेंट्स आते हैं भैया कि मुझे इंस्टाग्राम पर, अगर इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं करा तो कर लो जाके, सबकी हेल्प करता हूँ, आपकी भी करूँगा, चाहे वो बिल्ड के रिलेटेड हो, किसी भी चीज़ के रिलेटेड हो, कोई आपको प्रोडक्ट के बारे में नहीं पता उसके बारे में हो तो मुझसे वहाँ पूछ सकते हो, सबको रिप्लाई मिलता है। अगर किसी को रिप्लाई नहीं मिलता तो नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हो, साथ ही साथ आपको रिप्लाई मिलेगा। तो आज मैं लेके आया हूँ, मतलब जहाँ मुझे सब पूछते हैं यार कि भैया कैसा बिल्ड, मतलब 40K में स्ट्रीमिंग कर लेंगे, 30K में स्ट्रीमिंग हो जाएगी। देखो बात आती है अगर आप फोन की गेम्स की स्ट्रीमिंग करना चाहते हो, फ्री फायर टाइप की, तो वो आप यार एक 40K 50K बिल्ड में कर लोगे, एपीयू में भी कर लोगे वो स्ट्रीमिंग। आप पॉइंट आता है आपको एक आइडल बिल्ड जो होता है, मतलब बजट में भी रहे, आइडल भी रहे और सारे काम करवा के भी दे, लाइक पीसी की गेम्स भी सभी स्ट्रीम हो। मेरे जो सब्सक्राइबर हैं उन सबको पता है मैं बात कर रहा हूँ अपने पीसी बिल्ड की। आज हम प्राइसिंग की बात नहीं करेंगे। मैंने एक लास्ट ईयर एक ऐसा बिल्ड करा जिसमें मुझे सारे काम ही हो जाए, मतलब मुझे लगता है आपका भी सारे काम ये पीसी बिल्ड जरूर हल करेगा, मतलब जरूर सॉल्व करेगा सारे काम ही आपके यार। इसमें आप स्ट्रीमिंग कर सकते हो, इसमें आप गेमिंग कर सकते हो, अच्छी स्ट्रीमिंग भी अच्छी, एंड एडिटिंग तो आप मेरी देखते हो, बल्कि मैं भी 1080 पे करता हूँ, 2K तक की एडिटिंग है मेरा पीसी करवा सकता है बड़े आराम से। तो आज आप जान सकते हो आपको मिनिमम और कैसे प्रोडक्ट्स आपको आपके पीसी में चाहिए जिसमें आपको अच्छी आउटपुट मिलेगी। और हाँ, वीडियो का एंड तक जरूर देखना कि मैंने कमेंट भी फीचर करा है, वो भी मैं आपको इसमें दिखाने वाला हूँ। तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं वीडियो को। मेरा नाम है कशिश और आप देख टेक्नो कैश। अगर आपका भी इंटरेस्ट है ऐसी पीसी कंटेंट में, गेमिंग पीसीज में गाइस, तो क्या कर रहे हो यार, इस वीडियो को लाइक करो। अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि फ्यूचर में हमारे चैनल में ऐसी वीडियो आने वाली है। अगर आपका भी इंटरेस्ट है तो भाग के दबा दो सब्सक्राइब का बटन, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना, क्योंकि फ्यूचर में वीडियो आएगी सबसे पहले मिलेगी आपको उसकी इंस्टेंट नोटिफिकेशन। और हाँ, नीचे कमेंट कर दो, क्या पता आपका कमेंट अगली वीडियो में फीचर हो जाए। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो गाइज, अब मैं आपसे पहला मेरा जो पॉइंट रहेगा, प्राइसिंग की बात नहीं करूंगा। जो भी बिल्ड मैं बताऊंगा बिना प्राइस के बताऊंगा। अगर आपको प्राइसेस जाननी है तो आपको आई बटन पे एक वीडियो का लिंक दूंगा, मेरे चैनल की फर्स्ट वीडियो है वो वाली, उसमें मैंने पीसी बिल्ड भी खुद करा है, असेंबल पूरा खुद करा है मैंने पीसी अपना, देन मैंने हर एक कंपोनेंट की प्राइसिंग भी बताई है। पहले ये देख लेना, फिर देख लेना उसको, ये भी बना रहा हूँ आपके लिए ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। जो गाइज हमारा फर्स्ट कंपोनेंट है वो है प्रोसेसर। प्रोसेसर जो इस बिल्ड में मैंने यूज़ करा है, बहुत सोच समझने के बाद जो मैं इस प्रोसेसर को यूज़ कर सकूँ इस बिल्ड में, वो था Ryzen 5 3600। इसमें हमें 6 कोर एंड 12 थ्रेड्स देखने को मिल जाते हैं। इसकी बेस क्लॉक 3.6 GHz है एंड इसकी बूस्ट क्लॉक 4.2 GHz है। ये एक डुअल चैनल रैम को सपोर्ट करता है और DDR4 रैम को ही ये प्रोसेसर सपोर्ट करता है। और इस प्रोसेसर को आप ओवरक्लॉक भी कर सकते हो। ये एक अनलॉक प्रोसेसर है। अगर इस प्रोसेसर की मैं परफॉर्मेंस की बात करूं, सारी ही AAA टाइटल जैसी गेम्स को चलाने की एबिलिटी रखता है। साथ में ही मल्टी थ्रेडिंग देखने को मिल जाती है, 6 कोर 12 थ्रेड्स मिलते हैं, तो आप इसमें स्ट्रीमिंग भी कर सकते हो बहुत ही अच्छे से। तभी मैंने इस प्रोसेसर को अपनी इस बिल्ड में ऐड करा था। अगर मैं बात करूं इसके साथ यूज करने वाला मदरबोर्ड, तो हमारा नेक्स्ट कंपोनेंट है मदरबोर्ड। मदरबोर्ड जो इस बिल्ड में हम यूज कर रहे हैं वो है MSI का B450M Pro VDH Max। उस टाइम पर मेरे को बजट में ही एक मदरबोर्ड बाय करना था, मतलब मेरा बजट भी टोटल पूरा खराब ना हो, मुझे अच्छा मदरबोर्ड भी मिल जाए। तो ये मदरबोर्ड आपको एक एंट्री लेवल सा मदरबोर्ड है, मतलब इसमें आपको 4 रैम स्लॉट देखने को मिल जाएंगे एंड डेडिकेटेड NVMe स्लॉट देखने को मिल जाए। इसमें आपको सभी पोर्ट्स अवेलेबल देखने को मिल जाते हैं। ओवरऑल एक डिसेंट सा मदरबोर्ड है। ओवरक्लॉकिंग का मत सोचना प्रोसेसर के इसके ऊपर भैया, रैम कर सकते हो मजे से, लेकिन प्रोसेसर ओवरक्लॉक करने का मत सोचना। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट कंपोनेंट से, जो कि है रैम। तो रैम जो इस बिल्ड में मैंने यूज करी थी उस टाइम पर, वो थी कॉर्सैर वेंजेंस की 8GB की सिंगल स्टिक। यार मुझे करनी तो 2 स्टिक रैम यूज थी, लेकिन यार अभी तक नहीं कर पाया मैं, वो डिले ही हो जा रही है। आगे के आगे कोई और चीज ले लेता हूँ। अगर मैं कॉर्सैर की रैम की बात ही करूं मैं, तो भाई मेरे ख्याल से इससे ऊपर कोई रैम ही नहीं है यार। हीट सिंक की बात करूं, एक नंबर। ओवरक्लॉक करना है कोई दिक्कत नहीं है, लाइफ टाइम वारंटी देखने को मिलती है। मतलब इस रैम ने दिल ले रखा है यार किसी का। तो भाई इस बिल्ड के लिए अभी के लिए मैं 8 यूज कर रहा हूँ। अगर आपने स्ट्रीमिंग करनी है साथ में
तो यार 8 GB की रैम और कर, मतलब 8 GB में हो जाती है, लेकिन एक 8 GB स्टिक रैम और यूज़ कर लोगे तो भाई फिर तो कोई दिक्कत नहीं है, लाइफ जिंगल वाला है, कोई परेशानी फिर नहीं है बिल्कुल भी आपको। अब हम बात करते हैं हमारी इस बिल्ड की जान, जिसका नाम है ग्राफिक कार्ड। तो ग्राफिक कार्ड भैया बात ऐसी है, ये ग्राफिक कार्ड आपको नहीं मिलने वाला आज के टाइम पर, अगर मिलेगा तो 30,000 32,000 के मिलेगा, मतलब लूप तो रखा है, ऐसा लूप तो रखा है पूछो मत। तो हमारा जो ग्राफिक कार्ड है वो है 1650 सुपर, जो कि ऐसा जोटैक की तरफ से डुअल फैन के साथ ऑसी एडिशन। बेसिकली गाइज मैं इसका प्राइस आपको जरूर बताऊंगा, पहले बताता हूँ इसमें हमें क्या क्या फीचर्स मिलते हैं। मतलब इसमें हमें ये एक 4 GB का कार्ड है, इसमें हमें 1280 CUDA कोर्स देखने को मिल जाते हैं। अगर मैं इसकी बेस क्लॉक की बात करूं तो 1530 मेगाहर्ट्ज की बेस क्लॉक है, एंड बूस्ट क्लॉक की बात करूं 1725 मेगाहर्ट्ज की इसकी बूस्ट क्लॉक है यार। मतलब इस ग्राफिक कार्ड से मैंने सोचा था यार कि लोग भाई 2060 लेते हैं, 2080 या 1660, तो ये कार्ड में इतनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं होगी, लेकिन भाई इस कार्ड ने मेरा दिल ले लिया, मतलब थारा भाई जोगिंदर तो इस कार्ड ने भाई मेरा दिल ले लिया है खतरनाक तरीके से यार। मतलब क्या ही बताऊं आपको यार, मतलब सारे ही गेम्स को चला के देता है, कहीं पे कोई प्रॉब्लम नहीं है। हैवी से हैवी गेम, हाईली डिमांडेड गेम हो वो चला के देगा, स्ट्रीमिंग साथ में करवा के देता है ये कार्ड, मतलब भाई किंग है। अगर आपको ये कार्ड 14,000 15,000 मिल रहा है मतलब जन्नत है आपके लिए भाई, और कुछ मेरे ख्याल से बजट में और कुछ नहीं चाहिए। इसकी प्राइसिंग की बात करूं भाई तो मैंने इसको लिया था लास्ट ईयर ही 2020 में, जुलाई में जब मैंने इसको लिया था तो भाई 14,000 का बाय करा था मैंने, मिल गया था बस। अब पूछो मत कैसे मिला था, ब्रांड न्यू मिला, सील्ड वन बॉक्स मिला था 14,000 रुपीज। हाँ, अगर आपने बेंचमार्क्स भी देखने हो इसके तो उसकी वीडियो भी मैं आई बटन में आपको दे दूंगा, बेंचमार्क्स भी देख सकते हो। सारी सेटिंग्स ही हाई में होगी, औरों की तरह जोल जाल नहीं होगा भैया कि टेक्सचर कम कर दिए, शेडो कम कर दिए तो FPS बढ़ जाएंगे और सिस्टम बन गया बीस्ट गेमिंग पीसी पूरा दबा के। जो ये ऑफर करता है परफॉर्मेंस वही हाई, तो हाई सब कुछ हाई, उस सेटिंग्स के साथ मैंने आपको इसमें दिखाए हुए हैं बेंचमार्क्स, आई बटन जाके आप चेक कर सकते हो। तो अब हम बात करते हैं इस पीसी को पूरे चलाने के लिए हम जो पावर सप्लाई इसमें यूज करी है, पावर सप्लाई जो इसमें यूज करी है हमने एंटेक की 550 वॉट की पावर सप्लाई, इस बिल्ड के लिए मोर देन इनफ है। इससे ऊपर आपको मुझे लगता नहीं चाहिए अभी के लिए, मतलब ये 2060 जैसे कार्ड को भी चला सकती है RTX के। तो मैंने यही सोच के लिया कि फ्यूचर में कोई कार्ड बड़ा लगाना भी हो तो वो भी लग जाए, तो मजे से ये चला कर देगी ये वाली पावर सप्लाई। मुझे मेरा काम अभी मजे से करा रही है, आगे भी करवा के देगी। तो अब बात करते हैं हम स्टोरेज की। स्टोरेज जिस बिल्ड में हमने यूज करी है वो है हार्ड ड्राइव। मतलब पहले मैंने हार्ड ड्राइव यूज करी थी, उसके मैंने 1 वीक या 2 वीक के SSD भी यूज कर दी थी। जो मैंने हार्ड ड्राइव इसमें यूज करी थी भाई वो थी तोशिबा की तरफ से आने वाली एक हार्ड ड्राइव है, मुझे उसका RPM नहीं पता था, मुझे लोकल मार्केट से मिल गई 2800 रुपीज़ की, तभी मैंने वहां से इसको ले लिया। लेकिन जब तक मैंने ये पीसी अपना हार्ड ड्राइव से चलाया तब तक मुझे मेरा पीसी लो एंड ही लगा। मतलब पॉइंट ये आता है, अगर आज के टाइम पर 2021 या 2020 में आप एक पीसी बिल्ड यूज कर रहे हो विदाउट SSD, तो इट मीन्स आपका ये 50-60 हज़ार का पीसी भी ना भाई 10,000 रुपए का है। मतलब भाई SSD यूज करने के बाद जो इसकी परफॉर्मेंस तब फील होता है कि हाँ ये एक हाई एंड पीसी है, मतलब तब आता है असली मजा। तो मैंने 1 वीक के बाद एक SSD भी डाली थी किंगस्टन की, इसके अंदर 2600 के आसपास आई थी। अब हम बात करते हैं अपना पीसी, हम उसके कपड़े मतलब उसका कैबिनेट। तो कैबिनेट हमने लिया है भैया, लुक्स वाइज तो अच्छा है ठीक है ना, लेकिन भाई थोड़ा सा एयर फ्लो इसका ऊपर नीचे हो जाता है, मतलब ठीक सा और एयर फ्लो है इसका यार। तो ये है एंटेक का DF500। फ्रंट में आपको 3 RGB फैंस देखने को मिल जाएंगे विद प्लास्टिक बॉडी, साइड में आपको इसकी टेम्पर्ड ग्लास देखने को मिल जाएगा विद PSU श्राउड। अच्छा है, ऊपर आपको पूरा एयर वेंटिलेशन का मिल जाता है, मजे से चलता है, मतलब अच्छा है। साथ में कंट्रोलर भी देखने को मिल जाएगा, अगर आपके मदरबोर्ड में RGB हेडर्स नहीं है तो उसके कंट्रोलर से भी आप RGB कंट्रोल कर सकते हो। तो एक डिसेंट सा है, लुक्स वाइज अच्छा है, लेकिन एयर फ्लो थोड़ा सा ऐसा ही है। तो गाइज यहाँ पर हुआ मेरा एक पूरा पीसी बिल्ड, मतलब पूरा पीसी मेरा कंप्लीट हो चुका है यहाँ पर, जो मुझे अप्रोक्स 53,000 का, मतलब अब मेरे पास सिर्फ था 7,000 का बजट, लेकिन भाई मेरे इससे ज्यादा ही लगे पूरा, मतलब टेबल कीबोर्ड माउस करते वर्ते मुझे पूरा एक
70,000 मेरा लग गया। लेकिन हम बात यहाँ पर टेबल की नहीं कर रहे, हम बात करेंगे अब मोनीटर की। मतलब मोनीटर जो मैंने बाय करा, LG का, मॉडल नंबर आपको यहाँ दिख जाएगा। अगर मैं फीचर्स की बात करूँ तो इसमें आपको 5 मिलीसेकंड्स का रिस्पॉन्स टाइम देखने को मिल जाता है। अगर मैं इसके रिफ्रेश रेट की बात करूँ तो 75 हर्ट्ज का ये मॉनिटर है विद IPS पैनल। इसका व्यूइंग एंगल बहुत ही अच्छा है। साथ में आपको इसमें फ्लिकरलेस टेक्नोलॉजी देखने को मिल जाती है। AMD की FreeSync एंड G-Sync दोनों भी देखने को मिल जाती है। तो मतलब अगर मैं इसकी प्राइसिंग आपको आज बता दूं तो मैंने ये अमेजोन से ही बाय करा था 7200 रुपीज़ का, अमेजोन से। अगर आपने इसका रिव्यू देखना है तो मेरे चैनल पर है, उसका बटन भी आपको आई बटन में दे दूंगा, तो आप जाकर इस मॉनिटर का भी रिव्यू देख सकते हो कि क्या क्या फीचर हमें ऑफर करता है। एक डेडिकेटेड वीडियो बनाई हुई है मैंने। तो गाइज यहाँ पर होता है हमारा आज एक पीसी बिल्ड मतलब नहीं बोलूंगा इसको, यहाँ पर होती है आपके गाइड पीसी बिल्ड। मतलब आपको कैसा पीसी बिल्ड आपके लिए चाहिए यार। अगर आप सोच रहे यूट्यूब पर आना है, गेमर बनना है, स्ट्रीमिंग करनी है, तो एक विदाउट कॉम्प्रोमाइज ये सिस्टम आपके लिए अच्छा है। मतलब अगर बजट आपका कम है तो भाई आप 30, 40, 50 हज़ार का ही पीसी बिल्ड करो। मतलब 30 का 40 का तो उतने में करो। मतलब पैसे भाई बहुत हार्ड होते हैं अर्न करने, तो उनको वैसे ही वेस्ट मत करो कि भाई चैनल में कुछ है नहीं भी ग्रोइंग करने के लिए, इन्वेस्ट हम इतने कर ले जैसे मैंने भी कर लिए थे। लेकिन आप सबकी सपोर्ट के कारण से यार आज मेरा चैनल यहाँ पर पहुँचा हुआ है। मतलब यार आप सबको बहुत बहुत थैंक यू। मतलब मैंने कभी सोचा था कि एक छोटी सिटी से मैं आऊँगा और आज हमारी 1800 की फैमिली भी होगी, वेरी सोन 2K होने वाले हैं, मतलब 2000 की फैमिली होने वाली है मेरे चैनल पर। तो मैंने कभी सोचा नहीं था, मतलब मेरे लिए ड्रीम ही है आज भी ये यूट्यूब जो मैं कर रहा हूँ। तो सभी के लिए बहुत बहुत थैंक यू। आप वीडियो को लाइक भी करते हो ना तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, सब्सक्राइब करते हो तो और भी अच्छा लगता है। मतलब बता रहा हूँ, मतलब उसके लिए थैंक यू यार आप सभी को। हाँ, तो मतलब ये पीसी एक आपके लिए ड्रीम पीसी होने वाला है मेरी तरह ही। मतलब ये कंपोनेंट्स आपको चाहिए ही चाहिए, विदाउट कॉम्प्रोमाइज। मतलब कोई चीज़ में आपको कॉम्प्रोमाइज नहीं चाहिए, तो इस पीसी को ही लेना। मतलब ऐसा पीसी लेना। मतलब यार मैं नहीं अपने पीसी की प्रमोशन कर रहा, लेकिन 1 साल हो गया यूज़ करते हुए, आज तक दिक्कत नहीं हुई, ठीक है ना। तो भाई इसको ले डाला तो लाइफ झिंगा लाला। तो गाइस मिलता हूँ आपको नेक्स्ट किसी ऐसी वीडियो में। लेकिन उससे पहले कुछ बोल रहा हूँ, 1 मिनट रुक जाओ। हमने कमेंट जो फीचर करा है वो पढ़ लें पहले एक बार। तो हमारा आज का जो फीचर्ड कमेंट है वो स्पाइडरमैन, स्पाइडर मतलब वो वाला स्पाइडरमैन। भाई ऐसे ही हंसी मजाक किया करो, व्हेन यू से आई फॉरगेट द मॉडल नंबर। मतलब लास्ट वीडियो में मैं अपने कैबिनेट का नंबर ही भूल गया था, जो आपको बता रहा था उसकी बात कर रहे हैं। आई एम लाफिंग एंड लाइक योर वीडियो, बाय द वे लव योर वीडियोज। थैंक यू वेरी मच स्पाइडरमैन। तो भाई अगर आपको बिना कमेंट नेक्स्ट वीडियो में चाहिए तो फटाफट नीचे कमेंट करो। आपका कमेंट भी क्या पता नेक्स्ट वीडियो में फीचर हो जाए और आपको शाउट आउट मिल जाए। तो गाइज चलता हूँ, मिलता हूँ आपको नेक्स्ट किसी ऐसी वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय। और हाँ गाइज, ऑलवेज गिव योर बेस्ट।